हेलो एवरीवन, मैं हूँ सुदीप सरकार और शायद आप मुझे शॉटगन किंग के नाम से भी जानते हो। आज तक आपने मेरी वॉइस सुनी, मेरा गेम प्ले देखा, लेकिन मेरा चेहरा नहीं। आज वो वेट खत्म होता है। तो हाँ जी दोस्तों, मैं ही हूँ आप लोग का सुदीप सरकार, जिन्हें आप लोग प्यार से शॉटगन किंग बुलाते हो, फर्स्ट ग्लोबल प्लेयर भी बुलाते हो और बहुत कुछ बुलाते हो।